बीजेपी की सरकार है, खुला कहना है, क्योंकि गरीबी नहीं हटाएंगे, गरीब को हटाएंगे यहाँ से, दिल्ली से, ये होना है। आपको कहीं फ्लैट्स वगैरह लौट के देखो जी, अभी कहीं कुछ नहीं, अब धीरे धीरे शिफ्ट हो जाएंगे हम तो, हमारा तो मेन मुद्दा यही है कि बीजेपी वाले गरीब को हटाएंगे, गरीबी नहीं हटाएंगे, ये है। मतलब जैसे बीजेपी वालों ने बोला था जहाँ झुग्गी वहाँ मकान, तो आप लोगों को नहीं मिले? कुछ नहीं मिला, कोई सुविधा नहीं दी। क्या दिया सुविधा बताइए? और गरीबों को मजदूरी से गए और भागा भागा कर रहे हैं।